आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में इंस्टाग्राम मैसेज आने पर कोई साउंड या फिर आवाज़ नहीं आ रही है तो ये प्रॉब्लम ठीक कैसे करें। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में इंस्टाग्राम ऐप ओपन करिए। ओपन करने के बाद नीचे ये जो प्रोफाइल फ़ोटो का गोल सा आइकन आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद अब ऊपर राइट में इन 3 लाइन पे क्लिक करिए। 3 लाइन पे क्लिक करने के बाद आएगा ये सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, तो इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद अब आएगा नीचे ये नोटिफिकेशन, तो नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए। अब ऊपर आएगा ये पॉज ऑल, अगर आपका ये ऑन है तो इसे आप बंद करिए। बंद करने के बाद नीचे आएगा ये पोस्ट स्टोरीज़ एंड कमेंट, तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद चेक करिए अगर आपका कोई नोटिफिकेशन इस तरीके से ऑफ है तो नीचे आएगा ये फ्रॉम एवरीवन, तो इसे सेलेक्ट करिए। तो इसी तरीके से ये सारे नोटिफिकेशन फ्रॉम एवरीवन सेलेक्ट करिए या फिर ऑन करिए। तो ये सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद बैक आइए। उसके बाद फॉलोअर्स एंड फॉलोइंग पे क्लिक करिए। नोटिफिकेशन अगर ऑफ है तो नीचे ऑन आएगा, ऑन पे क्लिक करिए। सारे नोटिफिकेशन इसी तरीके से ऑन करिए और उसके बाद बैक आइए, मैसेजेस एंड कॉल्स पे क्लिक करिए। अगर नोटिफिकेशन ऑफ है तो नीचे ऑन पे क्लिक करिए और नोटिफिकेशन को ऑन करने के बाद अब नीचे आ जाइए। सबसे नीचे आकर आएगा ये एडिशनल ऑप्शन इन सिस्टम सेटिंग्स, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद ऊपर आएगा ये शो नोटिफिकेशन या फिर अलाउ नोटिफिकेशन, अगर आपका ये बंद है तो इसे ऑन करिए। अब इसे ऑन करने के बाद ये जो नीचे सारे नोटिफिकेशन आएंगे, अगर आपके ये बंद हैं तो ये सारे नोटिफिकेशन ऑन करिए। उसके बाद यहाँ पे बाहर आ जाइए। अब अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। नीचे आकर आएगा ये साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद और नीचे आइए और नीचे आने पर आएगा DND पे क्लिक करिए। डो नॉट डिस्टर्ब मोड अगर आपके फ़ोन में ऑन है तो इसे बंद करिए। अब इसे बंद करने के बाद बैक आ जाइए और अब बैक आने के बाद अपने फ़ोन में चेक करिए मैसेज आने पर या फिर इंस्टाग्राम का मैसेज आने पर साउंड आ रहा है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।